सतगुरु मैनू तेरे बाजों कुछ भी नजर ना आए। रिदे लिख दे मैं तेरा कीर्तनिया रहिए कर दे सदा कीर्तियां तेरिया मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे मिट जाए दुनिया ते मैं मेरी रिते नाम दी लग जाए मोहर तेरी मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे। जद सी मेरी मैं मेरे बिच तू नहीं से बसदा जद सी मेरी मैं मेरे बिच तू नहीं सी बसदा हुण ता जिधरे देखा मेरे सतगुर तू ही दिसदा तेरे चरना दी मैं खाक हुआ तेरे दासा दा मैं दास हुआ मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे लिख दे अर्पण कर दईए जे मन विच अहंकार है हौमै है उत्थे गुरु दी कृपा कदे नहीं ठहर सकदी नाम टिकेगा जिथे निम्रता है उत्थों नाम सदा लई कूच कर जांदा है जिथे अहंकार होवे हौमै होवे जिसने भी कुछ पाया है अहंकार तो दूर होना पिया क्यों अहंकार दी एक खुराक है जो शुभ कर्मा नू खा जांदा है जेड़े साडे चंगे कीते होए कर्म पुन दान जप तप सिमरन भजन सब नष्ट हो जांदे हन जे अहंकार आ जावे। इसलिए इस जीवन की सफलता लई सब तो वड्डी दात है कि अपनी मैं गुरु दे अर्पण कर देन। धन गुरु नानक पातशाह संसार नू तारदे होए जदों संगला दीप दीप शिवनाभ राजे दी धरती ते पहुंचे इस राजे नू गुरु नानक दे प्यारे ने सोह पाई सी के राजन कलयुग दे अवतार जगत जलंदे नू ठारन लई धन गुरु नानक पातशाह संसार ते आए हन। जेड़ा कोई दर्शन कर लैंदा है निहालो निहाल हो जांदा है ते राजे दे मन विच भी प्यार उत्पन्न होया आख्या मैनू भी कदे गुरु नानक दा दीदार हो सकदा है। राजन जे उस नू लभन जाएगा तां ओ मिलनगे नहीं जे सच्चे दिलों प्यार करें
ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਨਗਰੀ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਣਗੇ। ਅੱਜ ਵੀ ਕੋਈ ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਪਿਆਰ ਕਰ ਲਵੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਝਾਤੀ ਪਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਨੰਦ ਉਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੰਡ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਤ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਿਰਲੇ ਹੀ ਐਸੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜੋ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮਨ ਕਰਕੇ ਜੁੜ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਈ ਵੇਰਾਂ ਮਨੁੱਖ ਸਤਸੰਗ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਵੀ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਰਹਿੰਦਾ। ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਬਾਬਾ ਈਸ਼ਵਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਲੇਰਾਂ ਵਾਲੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਬਈ ਚਾਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਸਤਸੰਗ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹਨ, ਇੱਕ ਉਂਗੇ, ਇੱਕ ਸੂੰਗੇ, ਇੱਕ ਚੂੰਗੇ, ਇੱਕ ਡੂੰਗੇ। ਇਹ ਚਾਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਉਂਗੇ, ਜੋ ਘਰ ਦੀਆਂ ਕਲਪਨਾ ਤੋਂ ਅੱਕ ਕੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੋਂ ਭੱਜ ਕੇ ਸਤ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆਏ। ਸਤ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਸੇਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਾਣੀ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ, ਆਉਂਦਿਆਂ ਹੀ ਮਨ ਨੂੰ ਸੁੱਖ ਮਿਲਦਾ ਅਤੇ ਨੀਂਦ ਵਿੱਚ ਰੁੱਝ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਨੀਂਦ ਵਿੱਚ ਮੁਗਧ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਉਂਗੇ ਪਤਾ ਉਦੋਂ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਕੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਵਾਲਾ ਆ ਕੇ ਉਠਾਉਂਦਾ। ਇੱਕ ਸੂੰਗੇ, ਕਈ ਲੋਕ ਸਤ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਐਸੇ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਸੁੰਘਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਬਈ ਇਹ ਬੰਦਾ ਆਇਆ, ਕਿੱਥੇ ਬੈਠਾ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਇਸਨੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਹਨ, ਕੀ ਇਸ ਦੇ ਗੁਣ ਔਗਣ ਹਨ, ਬਸ ਇਹੀ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਮਨ ਨਹੀਂ ਜੋੜਦਾ। ਇੱਕ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਚੂੰਗੇ, ਆਪਣੇ ਕਾਰ ਵਿਹਾਰ ਤੋਂ ਵਿਹਲੇ ਹੋਏ, ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋਇਆ, ਸਤਸੰਗਤ ਦੇ ਬਗੀਚੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਬਾਣੀ ਦੀ ਸੋਹਣੀ ਸੁਗੰਧੀ, ਬਾਣੀ ਦੀ ਸੋਹਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੰਨਾਂ 'ਤੇ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਬੜੇ ਮਸਤ, ਬੜੇ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਸਮਾਂ ਪਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮਨ ਜੁੜਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਲੋਕ ਵੀ ਅਤੇ ਪਰਲੋਕ ਵੀ ਆਪਣਾ ਸਵਾਰ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਉੱਚੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਡੂੰਘੇ, ਜੋ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਸ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਮਨ ਵਿੱਚ ਸੋਚਦੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡੂੰਘੇ ਵਿਚਾਰ ਹਨ ਕਿ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਸੁਮਤ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ, ਕੀ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਿਆ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਉਪਦੇਸ਼ 'ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਆ ਜੋ ਗੁਰਮਤ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬਖਸ਼ੀ ਸੀ ਉਸੇ ਗੁਰਮਤ ਅਨੁਸਾਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਨੂੰ ਡੂੰਘੇ ਕਿਹਾ। ਆਖਿਆ ਐਸੇ ਮਨੁੱਖ ਵਿਰਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜੋ ਨਿਤਾ ਪ੍ਰਤੀ ਰੋਜ਼ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਦੀ ਉਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਮੀਆਂ ਹਨ, ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਆਪਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਪ੍ਰਣ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਮਾਰਗ 'ਤੇ ਚੱਲ ਪੈਣਾ। ਤੋ ਰਾਜਾ ਸ਼ਿਵਨਾਭ ਪੁਕਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਹੇ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਜੇ ਤੂੰ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ, ਮੇਰੀ ਨਗਰੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਭਾਗ ਲਾ। ਮੇਰੇ ਹਿਰਦੇ ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਹਿਰਦੇ ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦੇ, ਮਿਟ ਜਾਏ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਮੈਂ ਮੇਰੀ, ਹਿਰਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਲੱਗ ਜਾਏ ਮੋਰ ਤੇਰੀ। ਮੇਰੇ ਹਿਰਦੇ ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦੇ, ਲਿਖ ਦੇ, ਲਿਖ ਦੇ, ਲਿਖ ਦੇ, ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਲਿਖ ਦੇ। ਰਾਜਾ ਸੱਚੇ ਦਿਲੋਂ ਪੁਕਾਰ ਕਰਦਾ, ਰੋਜ਼ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰਦਾ,
के हे जगत जलंदे नू ठारन वाले गुरु नानक कदी मेरी नगरी नू भी भाग लाओगे, कदी इस शरीर रूपी नगर नगर विच कदे तुसी भी आके जाती पाओगे। आज गुरु नानक सच्चे पातशाह जी ने पुकार सुन ली राजे दी। प्यारी सात संगत जदों कोई सच्चे दिलों याद करे वो पुकार सुनता है। विचार करिए जो किसे दा कोई नाम होवे जे प्यार दे नाल किसे नू आवाज देईए वो किस तरह वेखदा है भाई मैनू किसे ने प्यार नाल पुकारिया। ते जे असी प्यार दे नाल गुरु नानक नू पुकारिए तो क्यों नहीं आवेगा, वो जरूर साडी अरदास सुनदा है। अज राजे शिवनाभ दी अरदास सुन के धन गुरु नानक पातशाह राजे शिवनाभ दी नगरी विच आके चरण पाए। राजे दा मुत्तां दा सुक्का बाग सी, जदों चरण पए बाग हरा भरा हो गया। बागवान ने जाके दस्या राजे नू, राजन तेरे बाग विच एक ऐसे महापुरश आए हन जिन्हां दे चरण पैंदियां सुक्कियां टहनियां नू कुंबलां फुट पईयां हन, आके अखी वेख लै। मन विच सोचदा है राजा, भला सुक्की लकड़ी भी कदे हरी हो सकदी है, पर गुरु नानक कर सकदा है। हो सकदा है वो गुरु नानक ही आया हो। राजा शिवनाभ ने हीरे मोती जवाहरात कीमती पदार्थ एक थाल विच ले ले, ते धन गुरु नानक पातशाह जी दे चरणा विच आ हाजर होया। थाल अगे रखिया, धन गुरु नानक पातशाह जी ने नेत्र खोले ते राजे नू कहन लगे, राजन इना पत्थरां नू भाई असी की करना है, ए लै जा, ए साडे किसे काम नहीं है, क्योंकि असी संसार दा रमणन कर रहे हां, ते इना पत्थरां नू किथे चुकी फिरांगे। राजन लै जा, साडे किसे काम नहीं है, तू इसे लई दान कर रहे हैं भाई खजाने होर भरपूर होन, क्योंकि जदों असी माया चंगे पासे अपनी लाउंदे हां तां साडी माया सफल होंदी है। धन गुरु नानक पातशाह कहन लगे, राजन एक होर वस्तु भी तू उस अकाल पुरख वाहिगुरु ईश्वर दी तू देनी है, तेरा उधार है उस दे सिर ते, वो है श्वासां दा दसवंत। जिस वाहिगुरु ने तैनू श्वासां दी पूंजी दे के संसार विच भेजे है, जीवन दा दसवां हिस्सा तू उस ईश्वर दे लेखे लाउणा है, जे नहीं लावेगा तां दरगाह विच पकड़िया जावेगा। ओ दरगाह दे चोर हन जो जीवन दा हिस्सा दसवां हिस्सा गुरु दे लेखे नहीं लाउंदे, फड़े जाणगे दरगाह विच। उचारण करो श्री वाहिगुरु। राजे ने ऐसी ज्ञान दियां अमृत रूपी बचन सुने ते बेनती कीती गरीब निवाज, फिर ए तन दौलत हीरे मोती जवाहरात ता परवान नहीं कीते, पर मेरी नगरी विच आप आए हो, मेरे ग्रह विखे मेरे महलां विखे चल के भोजन तो पाओ ना। ते धन गुरु नानक पातशाह कहन लगे, राजन तेरे महलां विच चल के भोजन पावांगे, पर पहला ए दस दक्षिणा की देवेगा। हुन राजा मन विच सोचदा है कि लखां दे हीरे मोती जवाहरात दे रहा सां ते ले नहीं, हुन दक्षिणा मांग रहे हन। मन विच सोचदा है कि हो सकदा है जो मैं दे रहा सां इन्हां दी शान दे मुताबक घट होवे, कुछ वध मंगना चाहुंदे हन। सात संगत बोलो श्री वाहिगुरु।
धन गुरु नानक पातशाह कहन लगे तेरे ग्रह विखे भोजन पावांगे दक्षिणा की देवेगा। तां राजा कहन लगा गरीब नवाज ए राज भाग हाथी घोड़े लश्कर ए सारा साजो समान मेरा है, ए जो कुछ भी है मैं तुहानू भेटा कर देवांगा दक्षिणा दे देवांगा। गुरु नानक सच्चे पातशाह मुस्कुरा के कहन लगे राजन वस्तु ओ दे दी है दक्षिणा जिहड़ी अपनी होवे, ए राज भाग हाथी घोड़े लश्कर ए सब कुछ तेरा नहीं है, क्योंकि तेरे बाप दादा भी मेरा मेरा करदे तुर गए, ओ ले जा नहीं सके ते तू भी हुण अखां मीट जावे तां इक छिण विच सब कुछ पराया हो जाएगा, ए तेरा नहीं भाई, जे दक्षिणा देना है तां कोई आप दी वस्तु दे। राजे नूं ज्ञान हो गया भई जिन्हां पदार्थां नूं महल माड़ियां नूं धीआं पुत्रां नूं धन दौलत नूं अज तक मैं अपना मनदा आ रहा वो वाकया ही मेरा कुछ नहीं है, तां अपना तन हाजर कीता। गरीब नवाज ये तन तो मेरा है ये लै लो। धन गुरु नानक पातशाह कहन लगे राजन ये तन भी तेरा नहीं, क्योंकि तू अगे कई तन पा के आया, कई जन्म भय कीट पतंगा, कई जन्म गज मीन कुरंगा, कई जन्म पंखी शर्प होयो, कई जन्म हैवर ब्रिख जोयो, अगे तू कई जूनिया विच पटकदा पटकदा कई तन पा के आया ते ओ तन उथे ही छड आया, ते ए भी तेरे नाल नहीं जाएगा, ए भी इथे ही रह जाना है, इसलिए ए तन भी तेरा नहीं, ए तन तो एक सुआह दी मुट्ठी है। राजे नूं समझ आ गई कि वाकया ही जिस तन लई मैं सारा जीवन चंगियां तो चंगियां खुराकां खादियां, चंगे तो चंगे वस्त्र पहने, चंगियां तो चंगियां सुगंधियां लाईयां जिस तन नूं, ओ तन भी मेरा नहीं, ता मन हाजर कीता, ए मन ता मेरा है ना ए लै लो। गुरु नानक सच्चे पातशाह कहन लगे राजन मन ता तेरे वश विच नहीं है, ए मन तेरा किवें है भाई, तू इत्थे बैठा है तेरा मन देशां दिशांतरां दियां सैरां कर रहा है, मन तेरे काबू विच नहीं, तू मन दे काबू विच आया होया, मन जो तैनू कहिंदा है तू ओह करदा है, मन जिधर तैनू लै जांदा है तू उधर जाना है, ते मन तेरा किवें होया भाई। जिहड़ी वस्तु अपने काबू विच ना होवे ओह तां शत्रु होंदी है दुश्मन होंदी है, कदे भी कोई नुकसान कर सकदी है, इसलिए मन भी तेरा नहीं है। तां राजे दे नैन कटोरे भर आए, बेनती कीती ओ मेरा दे साईं, ओ बख्शिशां दे दाते, ओ रहमतां दे सागर, ना तन कबूल कीता ना मन कबूल कीता, ना तन प्रवान कर दे ओ फिर मैं की देवां। जदों आखिया ना मैं की देवां, गुरु नानक सच्चे पातशाह कहन लगे राजन ए मैं सानू दे दे, उचारण करो श्री वाहिगुरु, ये मैं सानू दे दे, क्योंकि होमै जाए तां कंत समाए, जिस तन विच होमै है उत्थे नाम नहीं टिकेगा गुरु दा प्यार नहीं टिकेगा, इसलिए मैं सानू दे दे। राजा चरणा नू लिपट गया, करीब निवाज ये मेरे वश नहीं, ये मैं तां आप ही कढ लो। तां गुरु नानक पातशाह ने अपना मेहर दा हथ राजे दे शीश ते रखिया, कर हुक्म मस्तक हथ धर विचों मार कढ़ियां बुरियाईयां। जदों राजा टह पिया चरणा ते, प्यारी सात संगत जदों गुरु ग्रंथ साहब महाराज अगे असीं मत्था टेकदे हाँ गुरु की बख्शिश दा हथ आपे ही शीश ते आ जांदा है, पर शरदा होवे पामना होवे ऐसा ना होवे असीं मत्था इत्थे टेक रहे हां ख्याल घर है ख्याल बाहर है, मन किते होर दे भज्या फिरदा है, ओ फिर हाजरी नहीं।
राजे दे शीश ते जदों मेहर दा हाथ रखिया होमे दी निवृत्ति हो गई। हुण राजा हौला फुल और खुशियां भरपूर अपने आप नू समझन लगा। जिहड़ियां खुशियां कदे नहीं सन मिलियां वह अज मिल रहियां हन। धन गुरु नानक पातशाह जी ने हुक्म कीता, राजन उठो जाओ राज करो, निहाल होए हो। राजा कहन लगा, महाराज हुण राज कित्थे, जद करन वाला ही नहीं रहा, क्योंकि संसार दे झगड़े होमें दे झगड़े हन। हुण राज कित्थे महाराज? ते धन गुरु नानक पातशाह कहन लगे, मैं कोई राज भाग छडाउण लई नहीं आया, कोई संसार नूं छड के पहाड़ां दियां कंदरां विच भेजण लई नहीं आया। फर्क इतना है, अगे तू सब कुछ राज भाग हाथी घोड़े लश्कर सब कुछ आपदा समझदा सैं, हुण ईश्वर दा समझ के प्रजा दी सेवा कर, तेरा लोक भी सुखी होवेगा, तेरा परलोक भी सुहेला होएगा। राजन जिन्ना ने होमें अपना आप गुरु दे अर्पण कर दिता है, उन्हां दा लोक भी सुखी हो जांदा है, उन्हां दा परलोक भी सुहेला हो जांदा है। ते हुण राजा फिर की मंग रहा है? राजा मंग रहा है गुरु नानक सच्चे पातशाह जी पासों कि मेरे हिरदे ते लिख दे। की लिखे? वाहिगुरु दा नाम लिखना है भाई। आओ तुसी भी लिखो भाई, करो अरदास। मेरे हिरदे ते वाहिगुरु नाम लिख दे, मेरे हिरदे ते वाहिगुरु नाम लिख दे। जतसी मेरी मैं मेरे विच, तू नहीं सै बसदा। जद सी मेरी मैं मेरे विच, तू नहीं सी वसदा। हुण ता जिधर देखा मैं सतगुर, तू ही दिसदा। तेरे चरना दी मैं खाक हुआ, तेरे दासा दा मैं दास हुआ। हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे, मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे। एहो मेरी अजज गुरु जी, तेरी उस्तत कर कर जीवा। अर्ज गुरु जी तेरी उस्तत कर कर जीवा। हर जी नाम लगे तेरा मिठा, मैं रज रज अमृत पीवा, मैं रज रज अमृत पीवा। मेरी सफल होवे जिंदगानी, है तेरी लख लख मेहर बानी। मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे। मिट जाए दुनिया ते मैं मेरी, रिदे नाम दी लग जाए मोर तेरी। मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे, मेरे मन मंदर सतनाम लिख दे। सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहेगुरु। मेरे हिरदे ते वाहेगुरु नाम लिख दे, मन मंदिर दे विच सतनाम लिख दे। मेरे हिरदे ते वाहेगुरु नाम लिख दे,
मन मंदिर दे विच सतनाम लिख दे, मेरे हिरदे ते वाहे गुरु नाम लिख दे। ने
भगत ने सिमरन करके अटल अमर पदवी पाई। प्रहलाद भगत सी कीती भगती आप निरंजन होए सहाय। आप निरंजन होए सहाय। आप निरंजन होए सहाय। ध्रुव भगत ने सिमरन करके अटल अमर पदवी पाई। अटल अमर पदवी पाई। अटल अमर पदवी पाई। प्रहलाद भगत सी कीती भगती आप निरंजन होए सहाई। आप निरंजन होए सहाई। आप निरंजन होए सहाई। किसे ने भी संसार विच कुछ प्राप्त कीता है नाम जप के ही मिलिया है। जिथे प्रभु सिमरन है, जिथे अकाल पुरख वाहिगुरु का नाम है, उथे सब कुछ है। जिथे नाम नहीं है, बेशक दुनिया के सुख प्राप्त होन, दुनिया के सुख सुख नहीं रह जाते, दुनिया के सुख ही नरक बन जाते हैं जिथे परमेश्वर की भगती नहीं है। जिसने भी कुछ प्राप्त कीता है नाम जप के मिलया। भगत कबीर जी नू सेवका ने बेनती कीती, महाराज उस प्रभु दा नाम किवें जपया जाए। ता कबीर जी कहंदे हन, राम जपो जी ऐसे ऐसे, त्रू प्रहलाद जप्यो हर जैसे। ऐसी मिसाल पैदा कर नाम जप के जिवें ध्रुव ते प्रहलाद ने मिसाल पैदा कर दी। नाम जप के राज भाग दुनिया के सुख भी प्राप्त होए ते अटल पदवी नूं भी प्राप्त होया। कहिंदे हन के ध्रुव तारा एक थां ते खड़ोता रहिंदा ते सारे ब्रह्मंड दे तारे उसकी परिक्रमा कर रहे हैं, क्योंकि नाम जप के उसने अमर पदवी प्राप्त की है। मिली किवें? नाम ने दिती। गुरु की बाणी, धन गुरु ग्रंथ साहब महाराज की बाणी, एक कल्याण रूप बाणी है। जो भी कोई प्यार दे नाल अमृत वेले जाग के इशनान करके बाणी पढ़ता है उसका लोक भी सुखी हो जाता है, पर लोक भी सुहेला हो जाता है। हजूर कहते हैं, तेनू घर बार त्यागन की लोड़ नहीं, ग्रस्त नू छड़ के पहाड़ां दियां कंदरां विच जाके पुठे लटकन की लोड़ नहीं। तू ग्रस्त विच रहिंदियां संसार विच विचरदियां जीवन मुक्त हो जाएगा जे गुरु की बाणी नू प्यार करेगा। कर इशनान, सिमर प्रभ अपना मन तन भए अरोगा, कोट बिघन लाथे प्रभ शरणा प्रगटे भले संजोगा। नाम जप के नाले तन भी अरोग हो जाता है, नाले मानसिक रोगों की भी निवृत्ति हो जाती है। धर्म शास्त्रां दे विच तन ते मन नू अरोग करन लई 100,000 मंत्र लिखे हैं, 4,000 मंत्र हैं तीर्थ इशनाना दे, 16,000 मंत्र हैं इस शरीर नू अरोग रखन दे, 80,000 मंत्र हैं इस मन नू अरोग रखन दे। हजूर कहते हैं, इतना समा 100,000 मंत्र पढ़ना कितना समा चाहिए। आख्या तेनू लोड़ नहीं, अमृत वेले जाग के इशनान करके अपने प्रभु दे मालक दे चरणा विच जुड़ के बाणी पढ़। कर इशनान, सिमर प्रभु अपना मन तन भय अरोगा, तेरा मन भी अरोग हो जाएगा, तेरा तन भी अरोग हो जाएगा। क्योंकि बाणी दा कम है, जिस तरह अग दा धर्म है,
ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਹੱਥ ਲਾਵੇ ਭਾਵੇਂ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਲਾਵੇ, ਅੱਗ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਸਾੜ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾੜਨਾ ਉਸਦਾ ਧਰਮ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਵੀ ਧਰਮ ਹੈ। ਕੋਈ ਭਾਈ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਬਾਣੀ, ਇਹਨੇ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾੜ ਹੀ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਕਲਿਆਣ ਹੀ ਕਲਿਆਣ ਬਖਸ਼ਣੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਕਲਿਆਣ ਰੂਪ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਪ੍ਰੇਰਨ ਲਈ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿ ਆਓ ਭਾਈ ਸਾਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਾਗ ਕੇ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੀਏ, ਬਾਣੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੀਏ, ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੀਏ। ਇਹ ਕੁਝ ਅਕਸ਼ਰ ਲਿਖੇ ਹਨ ਕਿ ਬਾਣੀ ਕੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਧਰੂ ਤੇ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਪਿਆ ਤੇ ਅਟਲ ਅਮਰ ਪਦਵੀ ਪਾਈ। ਇਸ ਲਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਣੀ, ਬਾਣੀ ਵਰਗੀ ਕੋਈ ਵਸਤੂ ਸੰਸਾਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਣੀ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਣੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੀ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਣੀ, ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਣੀ। ਸਿਮਰਨ ਕਰਕੇ ਅਟਲ ਅਮਰ ਪਦਵੀ ਪਾਈ, ਅਟਲ ਅਮਰ ਪਦਵੀ ਪਾਈ, ਅਟਲ ਅਮਰ ਪਦਵੀ ਪਾਈ। ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਭਗਤ ਸੀ ਕੀਤੀ ਭਗਤੀ, ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਸਹਾਈ, ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਸਹਾਈ, ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਸਹਾਈ। ਗਾਵੇ ਸੁਣੇ ਜੋ ਮਨ ਜੋੜ ਕੇ ਹੋ, ਗਾਵੇ ਸੁਣੇ ਜੋ ਮਨ ਜੋੜ ਕੇ ਪਰਮ ਗਤੀ ਉਸ ਪਾਣੀ। ਵਾਵਾ ਬਾਣੀ, ਵਾਵਾ ਬਾਣੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੀ, ਵਾਵਾ ਬਾਣੀ, ਵਾਵਾ ਬਾਣੀ, ਵਾਵਾ ਬਾਣੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੀ, ਵਾਵਾ ਬਾਣੀ, ਵਾਵਾ ਬਾਣੀ। ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਤੇਰੀ ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਕੇ ਨੀਵੀਂ ਏ, ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਕੇ ਨੀਵੀਂ ਏ, ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਕੇ ਨੀਵੀਂ ਏ। ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਤੇਰੀ ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਕੇ ਨੀਵੀਂ ਏ, ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਕੇ ਨੀਵੀਂ ਏ, ਉੱਚੀ ਜਾਤ ਕੇ ਨੀਵੀਂ ਏ। ਸਿਮਰਨ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪੈਣਾ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਮ ਜਪਣ ਨਾਲ ਥੀਣੀ ਏ, ਨਾਮ ਜਪਣ ਨਾਲ ਥੀਣੀ ਏ, ਨਾਮ ਜਪਣ ਨਾਲ ਥੀਣੀ ਏ। ਆਪ ਤਰੇ ਕੁਲ ਤਰ ਗਈ ਸਾਰੀ ਹੋ, ਆਪ ਤਰੇ ਕੁਲ ਤਰ ਗਈ ਸਾਰੀ, ਪੜੀ ਜਿਨਾ ਗੁਰਬਾਣੀ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਣੀ।
नाम देव शिंबे ने सी हर सिमरन विच मन लाया, हर सिमरन विच मन लाया, हर सिमरन विच मन लाया। जिनू कोई भी आदर नहीं सी देंदा, कोई भी प्यार नहीं सी करता, नामदेव शिंबे ने जदों सिमरन दी ओट लही नाम जपया ता राजे महाराजे आके चरणा ते नमस्कारां करन लगे, क्योंकि नाम भी सब तो उच्चा है ते जदों कोई नाम जपदा है वह भी फिर उच्चा हो जांदा है। वो सब ते ऊंचा, सब ते सूचा जानके हिरदे वसिया भगवान, जिन्हां दे हिरदे विच वाहगुरु वस जांदा है वह भी सब तो उच्चे हो जांदे हन। आ वेखो नामदेव ने जपया परमेश्वर दी प्राप्ति हो गई। भगत नामदेव शिंबे ने सी हर सिमरन विच मन लाया, हर सिमरन विच मन लाया, हर सिमरन विच मन लाया। सारा जगत पै गया पैरी राजे राणे आशीष झुकाया, राजे राणे आशीष झुकाया, राजे राणे आशीष झुकाया। चौंक उल्टां विच होई उपमा, हो चौंक उल्टां विच होई उपमा, जिन्ने नाम दी कीमत जानी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, निरंकार दी वाह वाह बाणी, जी वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, निरंकार दी वाह वाह बाणी, जी वाह वाह बाणी। भगत ने नाम जप के नाम दी हिरदे जोत जगाई, नाम दी हिरदे जोत जगाई, नाम दी हिरदे जोत जगाई। शैन दी थां ते रब ने जाके राजे दी जा सेव कमाई, राजे दी जा सेव कमाई, राजे दी जा सेव कमाई। शैन भगत जी मन विच इच्छा प्रगट हुई कि मैं भी प्रभु दा सिमरन करां ता मेरा भी जीवन सफल हो सकदा है। नौकरी करदे सन राजे दे पास जाके, राजे दी मुट्ठी चापी करनी, सेवा करनी ते घर दा निर्वाह चलाउणा, ते प्रभु दी नेत दे नाल संत मंडली एक वेरा भगत सैन जी दे घर आ गई। सैन जी दी ड्यूटी दा टाइम है, इधर संत मंडली आई बैठी है। मन विच सोचदे हन कि जे महापुरखां नूं छड के राजे दे द्वार सेवा करन लई चला गया, पता नहीं फिर ये जीवन विच सुभाग मिले के ना मिले, ते जे राजे दे द्वार नहीं जावांगा राजा सजा भी देवेगा, नाले नौकरी तो भी कढ देवेगा। पर गुरमुखां दा मन बहुत निर्मल होंदा है, असी तां हर काम विच अपने धंदियां नूं पहल देंदे हां, भाई कोई नहीं अज नहीं गए सतसंगत विच कोई गल नहीं, अज नहीं नितनेम कीता कोई गल नहीं, पर रब दे प्यारे सब तो पहल परमेश्वर दे सिमरन नूं देंदे हां। आख्या राजा सजा देवेगा, मंजूर है, नौकरियों कढ देवेगा, कोई गल नहीं, पर ए पता नहीं महापुरखां दे दर्शनां दा फिर सुभाग मिले के ना मिले। इसलिए जदों
आप कीर्तन विच जुड़ गए तां निरंकार ने सैण दा रूप धारण करके राजे दी जा सेवा कीती। राजे नूं कोढ़ दी बीमारी सी, निरंकार भगवान दे हथ लगदिया इस दा कोढ़ भी दूर हो गया। राजा सोचदा सैण आवेगा, मैं मूह मंगिया इनाम भी इस नूं देवांगा ते इहदा मरातबा भी वधावांगा। जदों दूसरे दिन जाके नीवियां पा के सिर नीवा करके सैण जी खड़ो गए तां राजे ने गलवकड़ी विच लै लिया। आख्या, सैण जो तू रात सेवा साडी कीती है इस तरह दी कदी नहीं कीती। आ वेख मेरा शरीर अरोग हो गया, तेरे हथ लाउंदिया मेरा शरीर अरोग हो गया, तू बड़ी अच्छी ड्यूटी दिती। सैण जी दे नेत्रां तो जल जान लगा। कह लगा, राजा मैं तां रात आया ही नहीं, मैं तां प्रभु सिमरन विच जुड़िया रहा ते मेरी ड्यूटी देण लई आप भगवान आए होणगे तेरे कोल। उचारण करो श्री वाहिगुरु। प्यारी साध संगत, ए नाम दियां बरकतां हन। सैण भगत ने नाम जप के हिरदे विच सी जोत जगाई, हिरदे विच सी जोत जगाई, हिरदे विच सी जोत जगाई। सैण दी थां ते रब ने जाके राजे दी जा सेव कमाई, राजे दी जा सेव कमाई, राजे दी जा सेव कमाई। हर थां ते निरंकार ने है भगतां दी जय जयकार करौणी, वाह बाणी वाह वाह बाणी, निरंकार दी वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, निरंकार दी वाह वाह बाणी, जी वाह वाह बाणी। रविदास धुवंता टोर सी जिसने ईश्वर चरना विच मन लाया, ईश्वर चरना विच मन लाया, ईश्वर चरना विच मन लाया। होए प्रभु दा रूप सी जदों सास ग्रास हरि नाम दे आया, सास ग्रास हरि नाम दे आया, सास ग्रास हरि नाम दे आया। पत्थर भी तर पे जदों रविदास भगत जी पढ़दे बाणी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, निरंकार दी वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, निरंकार दी वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी। तन ना छड़ के कबीर ने राम नाम दा सिमरन कीता, राम नाम दा सिमरन कीता, राम नाम दा सिमरन कीता। बन गए प्यार दी मूरत ऐसी हाथी ने भी सजदा कीता, हाथी ने भी सजदा कीता, हाथी ने भी सजदा कीता। राम कबीरा एक भय है हो, राम कबीरा एक भय है कोई न सके पहचानी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, निरंकार दी वाह वाह बाणी, जी वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, निरंकार दी वाह वाह बाणी, जी वाह वाह बाणी।
सब भगतां दी उस्तत सुन के तन्ने जट विच प्यार जागया, तन्ने जट विच प्यार जागया, तन्ने जट विच प्यार जागया। भोले पाओ प्रगटे गुसाई प्यार दा भोजन बह के छकिया, प्यार दा भोजन बह के छकिया, प्यार दा भोजन बह के छकिया। पार होंदे ने सिदक दे बेड़े हो, प्यार होंदे ने सिदक दे बेड़े, एहो गुरु फुरमाए बाणी। वाह वाह बाणी, वाह बाणी निरंकार दी, वाह बाणी, वाह बाणी, वाह बाणी निरंकार दी, वाह बाणी, वाह बाणी। गुरु दशमेश पिता तेनू बाणी दे लड़ लाया सी, बाणी दे लड़ लाया सी, बाणी दे लड़ लाया सी। अखर अखर विच गुरु नानक समझी एहो फुरमाया सी, समझी एहो फुरमाया सी, समझी एहो फुरमाया सी। प्रगट देहे समझ के हो, प्रगट गुरां की देहे समझ के, तू है सेवक माणी। वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी निरंकार दी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी। पत्थर विच्चों प्रगट करके तन्ने भोग लवाया सी, तन्ने भोग लवाया सी, तन्ने भोग लवाया सी। नाम देव दी श्रद्धा वेखो ठाकुर नु दुध पिलाया सी, ठाकुर नु दुध पिलाया सी, ठाकुर नु दुध पिलाया सी। लाओ भोग राय शब्द गुरु अर्जन देव उचारी बाणी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी निरंकार दी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी निरंकार दी, वाह वाह बाणी, वाह वाह बाणी। प्रगट गुरां की देहे समझ के तू ही सेव कमाया कर, तू ही सेव कमाया कर, तू ही सेव कमाया कर। रोज गुरां दी बाणी पढ़ के फिर अपने कम जाया कर, फिर अपने कम जाया कर, फिर अपने कम जाया कर। काज सुहेले हर जी करसन हो, काज सुगेले हर जी करसन, गुरु नु अंग संग जानी। वाह वाह बाणी, वाह वाह।